चंगान एल्सन वालों, अगर आपकी गाड़ी का एसी आपसे नाराज़ है और ठंडी हवा के बजाय गर्म झोंके दे रहा है, तो ज़रा ध्यान दें। हो सकता है कि आपकी गाड़ी का कूलिंग कॉइल लीक हो रहा हो। जैसे कि अभी इस गाड़ी का हम पूरा डैशबोर्ड खोल लें और इस गाड़ी का जो एवापोरेटर है वो लीक है, जिसे हम कूलिंग कॉइल कहते हैं। देखिए, साइडों के बोल्ट खोलने हैं आपने, स्टीयरिंग नीचे करना है और पूरा डैशबोर्ड आगे कर देना है और इसका कूलिंग कॉइल इजीली आप चेंज कर सकते हैं। अब ये देखिए, ये कूलिंग कॉइल लीक है जहाँ पे ये ऑयल का निशान है। अब इसके अंदर जो कूलिंग कॉइल हम इंस्टॉल करेंगे वो आपको दिखाएंगे। इसके अंदर जो हम कूलिंग कॉइल इंस्टॉल करेंगे वो स्नोकूल कंपनी का है, जो कि पाकिस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा बेहतरीन प्रोडक्ट है और सबसे ज़्यादा बिकने वाला है। और जो अच्छा काम करने वाले वो सबसे ज़्यादा इस कंपनी को पसंद करते हैं। तो ये देखिए, माशाल्लाह से हमारी गाड़ी की पूरी फिटिंग हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। अभी इसके अंदर जो है हमने गैस चार्ज कर दी है। माशाल्लाह से क्या ही बात है, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आ रहा है। चिल्ड हो रही है लाइनें माशाल्लाह से। तो चलिए अभी अंदर हम रिज़ल्ट देखते हैं। माशाल्लाह, ओए होए होए, क्या ही बात है माशाल्लाह। ये होती है स्नोकूल की कूलिंग, और वादा और कूलिंग बिल्कुल बराबर है अल्हम्दुलिल्लाह। जो स्नोकूल ने बोला वो करके दिखाया माशाल्लाह।